बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हफ्ता 8 मार्च के रोज़ मुल्क भर में मौसम की क्या सूरत-हाल रहेगा। लो जी, ताकतवर बारिशों का नया सिलसिला आ रहा है। मज़ीद बारिशें गरज चमक यालाबारी बर्फबारी का इम्कान। कब से कौन कौन से इलाकों में, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शेयरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-हाल पर एक नज़र डालते हैं तो आज मुल्क भर के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क, बालाई हिस्सों में मौसम शदीद सर्द, जबकि जनूबी वस्ती मैदानी इलाकों में धूप की शिद्दत तेज़, मौसम खुश्क रहने का इम्कान। कराची समेत सिंध भर में आज से दर्जा हरारत में इजाफा होने के बायस गर्मी महसूस होगी। ताकतवर मगरबी हवाएं 9 मार्च के दौरान मुल्क में दाखिल होंगे। 10 मार्च से मुल्क के मुख्तलिफ बालाई वस्ती और मगरबी इलाकों में गरज चमक के साथ बारिशों की पेशंगोई। आने वाले नए सिलसिले से इस्लामाबाद, मरी, रावलपिंडी, खिताई पोटवार समेत बालाई पंजाब, कोयटा, योब, चमन, ज़ियारत समेत बालाई बलूचिस्तान, जबकि खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बिल्तिस्तान में तेज़ ठंडी हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशों और यालाबारी और पहाड़ों पर बर्फबारी के इम्कान आते हैं। बाकी जनूबी पंजाब, कराची समेत सिंध और जनूबी बलूचिस्तान में सिलसिले से मौसम खुश्क रहेगा। नोट फरमा ले, चंद मकामात पर ख़तरनाक मौसमी हालात पैदा हो सकती हैं, जैसा कि शदीद गरज चमक, शदीद यालाबारी भी हो सकती है। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।